आपकी बीवी विधवा है? तब लड़का लड़की से पूछता है कि बेबी एक बात तुमसे कहना था कि तुमने कभी अपने बैकग्राउंड के बारे में कभी नहीं बताया कि तुम कहाँ रहती हो और क्या करती हो और तुम्हारी शादी हुई है कि नहीं। तो लड़की कहती है अरे यार भले ही मेरा याददाश्त चली गई है लेकिन मैं अपने शरीर देकर बता सकती हूँ कि अभी मेरा शादी नहीं हुई है और ये सब तुम पूछ क्यों रहे हो, मुझ पर डाउट है क्या? तो लड़का कहता अरे नहीं, बस ऐसे ही 2 दिन बाद हमारा शादी होने वाला है तो ये सब पता होना जरूरी है ना कि लड़की कहाँ रहती है। और फिर घर पर चला जाता है और घर आते ही लड़का कहता है चलो कमरे में रिलैक्स करते हैं। तो लड़की कहती मुझे मेकअप आर्टिस्ट के पास जाना है, आज मेरा अपॉइंटमेंट है। तो लड़का कहता पहले क्यों नहीं बताया, मैं छोड़ देता। फिर लड़की चली जाती है तो लड़का कहता चलो हम भी देखते हैं कहाँ जाती है। फिर लड़की अपने बाप के पास जाती है और बातें कर रही थी कि मैंने एक अमीर लड़का को फंसा लिया है। तभी लड़का वहाँ पर आ जाता है और फिर आगे जो हुआ उसे देखने से पहले माता रानी आपके सारे दुख और कष्ट को दूर कर देंगे। बस आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय माता दी लिख देना। फिर लड़का लड़की को छोड़कर चला जाता है।